क्या आपने कभी सोचा है कि रैटलस्नेक वह खड़खड़ाहट वाली आवाज कैसे निकालते हैं? खैर, कुछ लोग सोचते हैं कि ये एक झुनझुने की तरह काम करता है जिसके अंदर छोटी गोलियां होती हैं, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। देखिए, एक रैटलस्नेक की पूंछ में खोखले आपस में जुड़े हुए खंडों की एक श्रृंखला होती है, जो उसी सामग्री से बने होते हैं जिससे आपके नाखून बने होते हैं। लेकिन पूंछ का अंदरूनी हिस्सा पूरी तरह से खोखला होता है। जब उन्हें खतरा महसूस होता है तो वे अपनी पूंछ को वाइब्रेट कराते हैं और ये खोखले खंड आपस में टकराते हैं एक अति तेज गति पर, जिससे वह खड़खड़ाहट की आवाज आती है।